नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। मित्रों, आज हमारे पास ये एम्पलीफायर आया है और कस्टमर की शिकायत है कि ये चलता नहीं है बिल्कुल भी, ये डेड है और ये बिल्कुल भी नहीं चल रहा। ठीक है। और जैसे ही हम इसके वायर सीरीज में लगाते हैं, लाइट वाले जो AC वाले वायर हम लगाते हैं, तो ये मित्रों बल्ब ग्लो करता है सीरीज वाला भी, और ये ऑन भी नहीं होता। देखिए, मैं आपको लगाकर दिखा देता हूं। देखिए, इसका ये रहा मेन प्लग, और हम इसको लगा देते हैं। देखिए, सीरीज का बल्ब ग्लो कर रहा है। और देखिए मित्रों, इसमें लाइट नहीं आई। देखिए, जैसे ही मैं इसको ऑफ करता हूं और ऑन करने पे बल्ब जलता है। ठीक है मित्रों, तो इससे आप समझ तो गए ही होंगे कि इस एम्पलीफायर में कुछ ना कुछ शॉर्ट है। अब शॉर्ट क्या है, तो हम इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद देखेंगे कि इसमें शॉर्ट क्या है। ठीक है। कुछ भी शॉर्ट हो सकता है, IC भी शॉर्ट हो सकती है, डायोड भी शॉर्ट हो सकते हैं, कुछ भी शॉर्ट हो सकता है। हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। ठीक है मित्रों, यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो लास्ट में लाइक कर देना, और चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यदि आप ऐसी वीडियो में इंटरेस्ट रखते हैं तो। ठीक है मित्रों, अब मैं इसको ओपन कर लेता हूं। तो देखिए मित्रों, हमने ये एम्पलीफायर ओपन कर लिया है। ठीक है। और मुझे इस डायोड में प्रॉब्लम लग रही है, जैसे कि ये डायोड बीच से फट रहा है। ठीक है। यदि डायोड फट रहा है और कुछ भी और समस्या हो सकती है, तो हम पहले चेक ही कर लेंगे कि इसमें समस्या है क्या, और चेक करने के बाद हम फिर इसको चलाकर देखेंगे। ठीक है। क्या क्या इसमें समझ में पूरा बता दूंगा मैं इसके बारे। ठीक है, आपको बस वीडियो ध्यान से देखना है। ठीक है भाई, तो मैं फटाफट से इसे प्लेट को इसकी खोल लेता हूं यहां से। तो मित्रों देखिए, अब हमने ये प्लेट यहां से खोल ली है। अब हम इसको उठाकर चेक करते हैं कि इसमें कमी है क्या क्या। ठीक है। जो भी इसमें कमी है हम क्लियर फॉल्ट को करेंगे। तो सबसे पहले हम अपने डायोड ही चेक करेंगे। ठीक है, ये वाला डायोड हम बाहर निकाल देंगे जो कि फट रहा है हमारा। इसकी जगह पर आप 5408 डायोड प्रयोग कर लेना, यदि आपका डायोड इस तरीके से फटते हैं तो। या फिर 6A4, वे थोड़ा ज्यादा हैवी होते हैं, बट आप यूज कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है। और इन डायोड को लगाने के बाद मैं दोबारा से जो है पहले चेक ही करके दिखा देता हूं आपको। यदि शॉर्ट है तो पहले चेंज कर लेंगे इनको। तो मित्रों, ये डायोड हमने निकाल दिया जो फटा हुआ था। अब हमने करना क्या है कि सबसे पहले हम अपने मल्टीमीटर को कनेक्टिविटी मोड में कर लेंगे। तो मैंने अपने मल्टीमीटर को कनेक्टिविटी मोड में कर लिया। ठीक है। अब हम इसके डायोड जो बाकी बचे हुए हैं वे चेक करते हैं कि वाकई में ही वे भी डायोड हमारे खराब तो नहीं है। यदि खराब हैं तो हम उनको भी चेंज करेंगे, और वे खराब किस वजह से हुए हैं यो भी हम चेक करेंगे इसमें। ठीक है। तो सबसे पहले हम इससे चेक करते हैं मल्टीमीटर से। तो देखिए, हमारा कनेक्टिविटी मोड में मीटर है। देखिए, ये बिल्कुल 0 ओम की रेजिस्टेंस हमारी शो कर रहा है। ठीक है। अब हम इससे चेक करते हैं कि हमारे डायोड वाकई में खराब है कि नहीं है। तो देखिए मित्रों, यहां पर डायोड हमारे शॉर्ट बता रहा है, और ये वाला भी डायोड हमारा शॉर्ट बता रहा है। ठीक है। और इसे चेक करते हैं। तो मित्रों, ये वाला डायोड हमारा शॉर्ट नहीं है। ये वाला डायोड हमारा लगता है हमें ओके है बिल्कुल। तो इन वाले डायोड को हम निकाल देते हैं और इनकी जगह पर दूसरे डायोड लगा देते हैं। फिर अब हम फिर चेक करेंगे इस एम्पलीफायर को कि हमारा एम्पलीफायर क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, और यदि नहीं हुआ तो फिर और देखेंगे और इसमें खराबी क्या है। ठीक है मित्रों, पहले हम इन्हें रिप्लेस कर देते हैं। मित्रों, फाइनली मैंने ये चेंज कर लिए। BY मैंने 399 ये डायोड लगाए हैं इसमें। ठीक है। ओरिजिनल डायोड मैंने इसमें प्रयोग करे हैं। और अब मित्रों, हम इसके जो है AC वाले वायर बोर्ड में लगाते हैं। देखते हैं कि हमारा एम्पलीफायर जो है
वो ऑन होता है कि नहीं होता है। मित्रों, हमने ये पहले बैटरी से चलाया हुआ था, कस्टमर इसे बैटरी से ही चलाते हैं। ठीक है, मैं कभी भी बता दूंगा यदि ये चल गया तो किस वजह से ये हुआ होगा खराब। देखिए, मैं अब इसका मेन प्लग लगा लेता हूं। तो देखिए मित्रों, हमारा एम्पलीफायर जो है वो अच्छे से ऑन हो गया। बट मित्रों, ये इसकी फाइनल टेस्टिंग नहीं है। फाइनल टेस्टिंग होगी कब मित्रों? इसकी फाइनल टेस्टिंग जब होगी कि जब हम इसके दोनों साइड पर चेक कर लेंगे स्पीकर बजाकर कि हमारा एम्पलीफायर बिल्कुल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। तो मित्रों, हमारे पास ये 8 इंची का स्पीकर है। ठीक है, मैं इसी से ही चेक करूंगा कि इसके दोनों साइड क्लियर हो गई या नहीं। मैं पहले ही साइड में इसको लगा लेता हूं सबसे पहले। अब देखिए मित्रों, मैंने वन साइड इसके तार लगा लिए हैं स्पीकर के। ठीक है, अब मैं अपना स्पीकर बजाकर चेक करता हूं। ठीक है, कि हमारा स्पीकर जो है वो सही तरीके से बज गया या नहीं। तो देखिए मित्रों, हमारा स्पीकर जो है इसमें अच्छे से बज गया। अब मैं दूसरी साइड को चेक कर लेता हूं, कहीं दूसरी साइड में तो कोई पंगा नहीं है। ठीक है, ये हमने लगा दिया। अब सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। तो देखिए मित्रों, ये हमारा एम्पलीफायर बिल्कुल क्लियर ठीक हो गया। ठीक है, आप भी इसी तरीके से एम्पलीफायर को ठीक कर सकते हैं। यदि आपका डायोड खराब होने के बाद भी मित्रों इसमें वही प्रॉब्लम होती है और आपने चेंज भी कर दिया तब भी वही प्रॉब्लम आती है, तो मित्रों आप इस 78.5 जो आईसी लगी है, ये वोल्टेज रेगुलेटर है हमारा, आप इसे चेक कर सकते हैं। और यदि इसे चेंज करने के बाद भी आपका ये फॉल्ट क्लियर नहीं होता, तो आप मित्रों ये आईसी एक एक का वायर हटाकर, जो हमारे 12 वोल्ट इन पर जाते हैं, एक एक को हटाकर चेक कर सकते हैं, 12-12 वोल्ट हटाकर, कि आईसी में प्रॉब्लम निकलेगी 100%। ठीक है मित्रों, आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना, और चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए, कुछ भी नहीं घटता वीडियो को लाइक करने में और चैनल को सब्सक्राइब करने में। मिलता हूं अगली वीडियो में।